Okay, so hello and what's going on guys, and welcome back to a new video, and I hope you all are doing absolutely fine. I know last video थोड़ा लंबा था, but I hope you all enjoyed it. And अगर आपने कोई अब तक देखा नहीं है तो मैं वो उसका कार्ड ऊपर डाल दूंगा कहीं पे तो. So basically in this video I'm gonna discuss a couple of things that I've been thinking about. And also अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो do hit the subscribe button, मेरी काफ़ी मदद हो जाएगी. So let me get my gloves on and let's go. So the first thing that I would like to talk about is why am I making these videos. Like I said in the last video, it's not about fame or money, but it's about memory. So I have a quick question for you guys. Would you rather have more money or more time? Do comment down below. I'll wait for it. Kar diya. So my answer would be more time, because seedhi si baat hai, dekho. You can always make more money when you have more time, but it doesn't work vice versa. So coming back to the point, whatever I make or anyone who makes YouTube videos or vlogs on YouTube and share it, it's gonna stay here forever, and you can watch it anytime in the future. And not just you, but the whole world can see it. So that's a really good thing to know. So years later when you come back to watch the videos, you would feel the nostalgia and how things were and what used to happen around here, etc., etc., and how the area was, you know, how things were at the time. And that would be a really good feeling to watch it again. So it's kind of like the memories that will flashback when you watch your old photos or videos, you know, like those sort of stuff. So I'm making all this from a future's point of view, and of course the present as well, to do something creative and new in my life. So that's that. And काफ़ी vlogging channels वगैरह देखते आ रहा हूँ मैं काफ़ी time से. Like I've been watching a lot of vlogging videos since a long time, especially one specific person that I watch since a very long time. Like पिछले चार पाँच साल से उसकी वीडियोज़ रेगुलरली देखता हूँ मैं. एंड इसलिए वो देख देख के ऐसा आने का कि यार मुझे भी कभी तो ऐसे वीडियोज़ बनाने हैं, बाइक व्लॉग्स बनाने हैं, तो ऐसा मन करता था बहुत बार. सो जब मैंने बाइक ली तो मैंने डिसाइड कर लिया कि बस यार अब तो शुरू करना ही चाहिए. अरे हाँ, और एक बात है कि चैनल बनाना तो बहुत ईजी होता है, लेकिन चैनल को मेनटेन करना बहुत डिफ़िकल्ट होता है. बट अगर आपको कुछ करना है तो बस उसके बारे में सोचो मत. मेरा कहना है कि सीधा करना चालू कर दो. लाइक एटलीस्ट चालू तो कर दो, क्योंकि जब तक आप चालू नहीं करोगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा आप क्या कर सकते हो. फॉर एग्जांपल मेरे केस में अगर मैंने चालू ही नहीं किया होता व्लॉग्स बनाना ऐसा, तो मुझे पता ही नहीं चलता कि कैसा फीलिंग आता है लाइक वीडियोज़ डाल के, एंड हाउ अदर्स फील अबाउट इट. लाइक जो भी आप लोग देखते हो, आप लोगों को कैसा फील होता है? आप जब कमेंट्स में बताते हो कि अच्छा लगा, वो अच्छा लगा, तो मुझे भी काफ़ी अच्छा लगता है कि यार ठीक है, रिस्पॉन्स अच्छा आ रहा है. एंड आप लोगों का रिस्पॉन्स तो काफ़ी अच्छा आ रहा है, तो दैट्स रियली अमेजिंग फ्रॉम यू गाइस. So I thank you all again for showering so much love on me, and hopefully it remains the same and grows even more. So the second thing that I was going to talk about is a news that I came across about motovlogging. But let me first reach my location and then we can continue to talk about it. And right now I'm going at Vikhroli Station Road. This goes straight up to Vikhroli Station. एकदम सीधा आता है Vikhroli Station यहाँ से. बट यहाँ से मैं लेफ्ट आगे जाके लेफ्ट लेके मैं गोदरेज कॉलोनी साइड पर जाने वाला हूँ. लाइक गोदरेज कॉलोनी स्टेशन साइड है, उधर जाने वाला हूँ. एंड वो अपने ह्यूज टावर्स के लिए काफ़ी फेमस है. लाइक जो लोग विक्रोली में रहते हैं उन लोग को ऑलरेडी पता है वो जगह कितनी ब्यूटीफुल है. सो आई एम नॉट श्योर इफ आई कैन शो द होल प्लेस बिकॉज इट्स अ प्राइवेट कॉलोनी, बट मे बी जस्ट अ ग्लिम्स ऑफ इट वुड डू वाइज. सो देखते जाके. Okay, so here we are in Godrej, like जो towers का colony है, and it's a very beautiful place as you can see. तो वही यहाँ पे कुछ cinematics लेते हैं, and you know bike का कुछ photos click करते हैं, and maybe I'll leave then after that. So let's go get to the cinematics now. सो होपफुली आप लोगों को सिनेमैटिक्स अच्छे लगे होंगे. सो लेट्स गेट गोइंग बैक टू आवर होम.
एंड हाँ दी सेकेंड थिंग के बारे में बात करनी है, तो सेकेंड थिंग वॉज अबाउट मोटर व्लॉगिंग। लाइक यूट्यूब पर मैं मोटर व्लॉगिंग के वीडियो सर्च कर रहा था एंड थोड़ी सी टिप्स एंड ऑल सब देख रहा था, क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, यू नो बिगिनर स्टफ। तो वो सब देखते देखते जब मैं आगे बढ़ा, आई केम अक्रॉस अ वीडियो इन विच इट वॉज शोइंग कि केरला में अपेरेंटली मोटर व्लॉगिंग बैन है। बैन नहीं, ओके वेट, लेट मी करेक्ट द स्टेटमेंट अगेन। केरला में सिर्फ हेलमेट माउंट इलीगल है, लाइक हेलमेट पे जो चिन माउंट आता है सामने वो केरला में इलीगल करके रखा है, एंड पीपल कैन बी लाइक उन लोग का लाइसेंस वगैरह रिवोक कर सकते हैं। एंड ये न्यूज़ कुछ तो अगस्त के अराउंड आई थी, 2021 के अराउंड, 2021 में आई थी, लाइक यू नो मे बी 4-6 months, जितने भी मंथ्स हैं, फ्यू मंथ्स बैक, थोड़े अक्टूबर अगस्त में आई थी। तो नॉट जस्ट उसमें ऐसा लिखा था कि नॉट जस्ट मोटर ब्लॉगिंग बट बाइकर्स ऑल्सो टेंड टू माउंट अ कैमरा ऑन देयर हेलमेट फॉर देयर ओन सेफ्टी। सो द थिंग इज, कैमरा लगाने से एक चीज़ होती है कि अगर कुछ ऐसा हो ना, बट कभी कुछ एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है एंड सामने वाला बोलते कि उसकी गलती नहीं है एंड ये सब ऐसा कुछ उल्टा सीधा बोलते हैं हम लोग को, तो अपने हम लोग के पास एक प्रूफ भी रहता है कि हम लोग के पास रिकॉर्डिंग है करके। तो केरला में थिंग इज कि उन लोग का ऐसा कहना है दिस इज़ नॉट सेफ फॉर बाइकर्स। सो द ट्रांसपोर्ट कमिश्नर ऑफ मोटर व्हीकल डिपार्टमेंट केरला, उन्होंने अनाउंस किया था कि हेलमेट माउंट्स एंड टेकिंग वीडियोज ऑन पब्लिक रोड से लेली है, तो एंड जो लोग कर रहे हैं उन लोग का लाइसेंस विल बी कैंसल्ड। तो दैट्स अ वेरी स्ट्रिक्ट लॉ इन केरला। एंड चेस्ट माउंट आई गेस अलाउड है, आई थिंक ऐसा उसमें था, बट हेलमेट माउंट्स अलाउड नहीं है। सो बेसिकली दैट वॉज द सेकेंड थिंग दैट आई वॉन्टेड टू टॉक अबाउट, एंड मोस्टली इतना ही है, ज़्यादा कुछ है नहीं। और मैंने कुछ इक्विपमेंट्स भी लिए थे, मैंने सोचा था कि इसी वीडियो में डाल देता हूँ, बट बाद में रियलाइज़ हुआ कि नहीं यार, वीडियो थोड़ा ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो उससे अच्छा है कि उसके ऊपर मैं एक नेक्स्ट वीडियो बना दूँगा। मतलब घर पे मैंने शूट किया था थोड़ा इक्विपमेंट्स का, ज़्यादा नहीं, एक दो छोटा मोटा इक्विपमेंट्स ही, तो मे बी उसका एक वीडियो अलग से बना दूँगा। सो होपफुली आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा, एंड अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू द चैनल एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स। सो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ give this video a like and smash that like button and also the subscribe button, and milte hain abhi next video mein jo main equipments ke bare mein thoda sa aapko bata dunga, and that's it. So take care, stay safe, and bye bye.